दुनिया इसे डम्बकेन में बुलाती है, दुनिया इसे डम्बकेन में बुलाती है, इसकी कड़वाहट ही इसे गूंगी छड़ी बनाती है, इसकी कड़वाहट ही इसे गूंगी छड़ी बनाती है। जो इसे छेड़े ये उसकी आवाज़ छीन लेता है, खूबसूरती के बदले ये मौन का सबक देता है। किताबों ने इसे नाम दिया डायफेनबैंचिया का, जो मान है विज्ञान और वनस्पति की दुनिया का। पत्तियां बड़ी दिल खोल के ये ऑक्सीजन बांटती है, पर खुद के भीतर एक अजीब सा दर्द काटती है।